दोस्तों, आज बिल्ली पापा के साथ समुद्र में नाव पर घूम रही थी। तभी अचानक नन्ही बिल्ली का पैर फिसल जाता है। वह सीधे समुद्र में गिर जाती है। यह देखकर पापा चौंक जाते हैं और जोर से चिल्लाने लगते हैं। तभी नन्ही बिल्ली के पीछे एक शार्क मछली पड़ जाती है। पापा यह देखते ही बिना देर किए समुद्र में एयर बैलून लेकर कूद जाते हैं। इधर नन्ही बिल्ली पानी में डूब रही होती है। पापा तेजी से तैरते हुए नन्ही बिल्ली के पास पहुँचते हैं और उसे समुद्र से बाहर निकाल लेते हैं। लेकिन शार्क मछली पापा के पीछे पड़ जाती है। पापा बिना डरे शार्क मछली से भिड़ जाते हैं। इधर नन्ही बिल्ली डर के मारे एयर बैलून पर चढ़ जाती है और जोर जोर से रोने लगती है। पापा और शार्क के बीच घंटों तक जोरदार लड़ाई चलती है। तभी हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू टीम वहां पहुंच जाती है। रेस्क्यू टीम नन्ही बिल्ली को बचा लेती है, लेकिन नन्ही बिल्ली पापा के लिए जोर जोर से रो रही होती है। तभी पापा के साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी प्यारे कृष्ण से प्यार करते हैं तो एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। पापा आखिरकार शार्क मछली को हराकर उसे अपनी पीठ पर लादकर समुद्र से